વડોદરાની અંદર લાલબત્તી સમાન કિસ્સો માં બાપ માટે સામે આવ્યો છે કારણ કે એક અઢાર વર્ષથી નીચેના સગીર વયના યુવકે પોતાના મિત્રનું મર્ડર કરી નાખ્યું છે

આ વસ્તુ અને આ કિસ્સો તમારા સુધી પહોંચાડવો અમારી ફરજ છે શું ઘટના જુઓ ગુજરાતમાં અવારનવાર ગુનાહો બનતા રહે છે પરંતુ આજે જે કિસ્સો સામે આવ્યો છે તે હદ કરી દે તેવો છે ફિલ્મોમાં જેટલું રોમાંચ અને રોમાંસ જોવા મળે છે તેવું અનુકરણ લોકો અને તેમાં પણ યુવાનોમાં જીવ ઉતારી લીધો હોય તેવું લાગી રહ્યું છે વડોદરામાં એક એવી ઘટના સામે આવી છે કે જ્યાં શહેરના દિવાળીપુરા વિસ્તારમાં રહેતો દિશાંત રાજપૂત નામનો યુવક તેના મિત્ર સાથે ટ્યુશનમાં જતા હતા જોકે દિશાંત રાજપૂતનું ફ્રેન્ડ સર્કલ ખૂબ મોટું હતું અને તેમાં પણ કેટલીક ફિમેલ ફ્રેન્ડ પણ હતી જેથી દિશાંત અવારનવાર તેના મિત્રને તેની ગર્લફ્રેન્ડ ન હોવાની કહી અને ચીડાવતો રહ્યો હતો જે તેને ગમતું પણ ન હતું જે બાદ સગીરે પોતાના અન્ય મિત્ર સાથે મળી પ્લાન બનાવ્યો અને દિશાંતને અવાવરી જગ્યાએ બોલાવી मौत में घाट उतारी दीदो हो तो वड़ोदरा शहर के अपोटा पुलिस स्टेशन एरिया में दिवालीपुरा गार्डन आ, के पास तीन दिन पहले एक मर्डर हुआ था जिसमें दिशांत राजपूत करके लड़के की हत्या कर दी गई थी उसके फ्रेंड द्वारा जो कि उससे उम्र में दो साल ही कम था माइनर लड़का है वो तो इसमें बना वैसा है कि जो निशांत और उसके फ्रेंड एक ट्यूशन क्लास में साथ में पढ़ते थे दोनों ने अभी हाल फिलहाल में ही ट्वेल्थ क्लास के एग्ज़ाम दिए थे और साथ साथ में रहते थे तो निशांत राजपूत का फ्रेंड सर्कल अच्छा था उसकी लाइजनिंग अच्छी थी तो उसके साथ फीमेल फ्रेंड्स भी काफ़ी थी तो दिशांत अक्सर अपनी फीमेल फ्रेंड्स के बारे में अपने दूसरे फ्रेंड्स के साथ बात करता था तो इसमें से जो ये हमारे इस इंसिडेंट का आरोपी है उसको ये चीज़ें पसंद नहीं आती थी कि दिशांत क्यों दूसरी लड़कियों के साथ मिलता है और क्यों उसके बारे में बातें कर जाता है तो इससे उसके मन में काफ़ी इरिटेशन पैदा होती थी और अल्टीमेटली जैसे थर्टी फर्स्ट जो मार्च से उस दिन एक इवेंट थी तो उस इवेंट के दिन दोनों मिले थे एक जगह पे और काफ़ी इस बारे में बातचीत हुई तो दोनों में हल्की चाली बोलचाल भी हुई थी तो उसके बाद घर चले आए थे तो अभी लास्ट तीन दिन पहले दिवाली पूरा जो गार्डन है उसके पीछे आरोपी ने दिशांत को बुलाया कि मैं तेरी तो एक लड़की से मुलाकात करता हूँ करवाता हूँ ठीक है कि वो दिशांत वहाँ पे पहुँचा और आरोपी भी अपने एक दूसरे मित्र को लेके एक्टिवा में चाकू लेके कर वहाँ पर पहुँचा और ये बातों बातों में उससे झगड़ा किया और उसकी लेफ्ट साइड में चेस्ट पे चाकू से स्टैप किया और स्टैप करने के बाद वो सभी वहाँ से भाग गए दिशान भी वहाँ से भाग गया और दिशान भागते भागते भाग एक घर के सामने गिर गया तो वहाँ घर के सामने जो जिसके गिरा वो जब गाड़ी रखने के लिए आए तब उन्होंने देखा कि लड़का गिरा हुआ है उन्होंने वन जीरो एट पर कॉल किया और पुलिस को इन्फॉर्म किया और पूरी इंसिडेंट का डिस्कलोज किया तो इस इंसिडेंट में आरोपी जो है आ, वो काफ़ी डिप्रेशन में और टेंशन में रहता था क्योंकि उसका फ्रेंड निशांत उसको अक्सर गर्ल्स की बातों को लेके कर करता था, था। तो इन चीज़ों को लेके वो काफ़ी टेंशन में और डिप्रेशन में था और ये चीज़ उन्होंने उसने किसी से डिस्कस नहीं की तो और जैसे थर्टी मार्च को वो साथ में मिले थे और इस तरीके से नोकझोंक भी हुई थी इस बात को लेके तो ये सब चीजें निशांत को लेकर आरोपी के मन में बहुत ही अच्छा घात कर चुकी थी फिर वो तीन दिन पहले उसने दिवालीपुरा कोर्ट गार्डन के पीछे उसको बुलाया निशांत को आरोपी ने और चाकू से चेस्ट में स्टैपिंग कर दिया हमने दो आरोपियों को पकड़ा है एक तो मुख्य आरोपी जिसने स्टैप किया है और उसका दूसरा फ्रेंड जो माइनर है जो कि सीए की तैयारी कर रहा था इनफैक्ट वो भी जिसने इसने हेल्प किया उसको पकड़ने में उन दोनों को हमने अरेस्ट कर लिया है और रिमांड होम में हमने उनको तो भेज दिया है हाँ अभी जैसे ये दोनों ट्यूशन क्लास में साथ में पढ़ते थे अभी ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दिया था और अक्सर ये इन बात जैसे कि लड़कपन में जो ये बातें है होती हैं उसमें ये सब चीज़ें के बारे में बात करता रहता था तो जो आरोपी है उसकी फैमिली आर्थिक कंडीशन भी अच्छी नहीं थी और वो इन सब चीजों से प्रभावित होकर मानसिक रूप से डिप्रेशन में और टेंशन में था उसने ये बात कभी किसी से डिस्कस नहीं की लेकिन जब हमने ये सब पूछा तो उसने ऐसा बताया कि ये चीजों का उसके दिमाग पे काफी असर पड़ता था और... जो कि प्रेम संबंध रिलेशनशिप अने लव के गर्लफ्रेंड के बॉयफ्रेंड आ બધા शब्दों થી અત્યારે લોકો ને ગેર માર્ગે દોરવાનો કામ થઈ રહ્યો હોય તેવું પણ સામે આવે છે ને યુવાનોમાં આ